नमस्कार, नारायण गर्भ संस्कार में आपका स्वागत है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपको कोल्ड, कफ, सोर थ्रोट या फीवर है तो आप नेचुरली इसे किस तरीके से ठीक कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं गायत्री मंत्र और शांति प्रार्थना से। कमर सीधी, आंखें बंद। ओम भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ओम असतो मा सद्गमय तमसो मा ज्योतिर्गमय मृत्योर्मामृतं गमय। ओम शांति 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 ही। धीरे धीरे अपनी आंखें खोलिए। प्रेगनेंसी 9 महीने का सफ़र है, तो इसमें सर्दी, खांसी, बुखार होना ये नॉर्मल सी बात है, क्योंकि कभी वेदर चेंजेस होंगे, कभी आपके बॉडी में चेंजेस हो रहे हैं, आपके हार्मोन्स में चेंजेस हो रहे हैं, तो ये सब चीज़ें होना आम बात है। तो हमें ये ध्यान रखना है कि हम जो भी कोई मेडिसिन ले या जो भी कुछ ले रहे हैं, नेचुरल तरीके अपना रहे हैं, उससे हमारे बेबी के अंदर कोई प्रॉब्लम ना हो और हमारे बॉडी में हीट जनरेट ना हो। अगर ऐसा नहीं होता है तो दे आर ऑलवेज सेफ और हमें वही प्रेफर करना चाहिए। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं कि कोल्ड, कफ और सोर थ्रोट को आप किस तरीके से ट्रीट कर सकते हैं। ल्यूकवार्म पानी में हाफ स्पून सॉल्ट डालकर गार्गल्स करिए, इससे आपका सोर थ्रोट ठीक हो जाएगा। ल्यूकवार्म से आप थोड़ा ज़्यादा गर्म पानी भी ले सकते हैं, जितना कि आपको सहन हो सके। सॉल्ट और पिंच ऑफ हल्दी यानी कि टर्मरिक पाउडर भी आप गर्म पानी में डालकर गार्गल्स कर सकते हैं। इससे भी आपका जो सोर थ्रोट है वो ठीक हो सकता है, लेकिन हल्दी ज़्यादा नहीं डालना है, पिंच ऑफ हल्दी सफिशिएंट रहेगी। तुलसी, अजवाइन, पिंच ऑफ हल्दी पानी में डालकर बॉईल करें। आपने जितना पानी लिया है उससे आधे से भी कम वो पानी होना चाहिए, इतना उसे बॉईल करिए और फिर उसे आप पी लीजिए। ये काढ़ा आपके कोल्ड, कफ दोनों को भी ठीक करने में बहुत हेल्प करेगा। फिर से हल्दी इसमें सिर्फ पिंच ऑफ हल्दी ही हो, ज़्यादा हल्दी होने से कड़वाहट लगेगी और ज़्यादा हल्दी गर्म भी करती है, तो पिंच ऑफ हल्दी सफिशिएंट है। बहुत ज़्यादा खांसी है तो मुंह में एक लौंग रख ले या 2 लौंग रख ले, वो लौंग के जूस से आपकी खांसी, आपका गला दोनों को राहत मिलेगी। आप जिंजर यानी कि अदरक का जूस शहद में मिक्स करके भी ले सकती है, बट ध्यान रखिए जिंजर यानी कि अदरक थोड़ी गर्म होती है, तो 1 स्पून से ज़्यादा जूस नहीं लेना है। 1 स्पून सफिशिएंट है, आप 2-3 दिन तक लीजिए, आपको आराम मिल जाएगा। रात में सोने से पहले गरम गरम तवे पर एक छोटा चम्मच हल्दी का डाल दीजिए। उसके बाद में जो धुआं निकलेगा हल्दी का उस गरम तवे से, उस धुएं को आप लीजिए भाप की तरह। उस धुएं को सूंघिए और उसके बाद में फिर बंद फैन में आराम से ओढ़ कर सो जाइए, तो इससे आपकी सर्दी, खांसी दोनों भी ठीक हो जाएगी। कैबेज यानी कि पत्ता गोभी के पानी में आप पत्ता गोभी को पानी में अच्छी तरीके से बॉईल करिए और फिर उस पत्ता गोभी के पानी की जो स्टीम आ रही है उसे लीजिए, तो इससे भी आपका कोल्ड, सर्दी, खांसी काफ़ी हद तक कम हो जाएगा। अगर आपका कफ, कोल्ड 1-1.5 हफ्ते से ज़्यादा चल रहा है और बिल्कुल भी कम नहीं हो रहा है, सेम रह रहा है, तो प्लीज़ डॉक्टर के पास जाइए। अगर कम हो रहा है तो आप आपके इलाज जो है वो कंटिन्यू कर सकते हैं। अब देखते हैं कि अगर आपको फीवर है तो क्या करना चाहिए। फीवर अगर 100 के ऊपर है तो तुरंत अपने गायनेक को कंसल्ट करें, क्योंकि फीवर के वजह से आपके गर्भ में पल रहे शिशु के ऊपर नुकसान हो सकता है। 100 के ऊपर फीवर नहीं जाना चाहिए कभी भी। बॉडी में चेंजेस होते हैं तो कभी कभी बॉडी गर्म होती है, दैट्स ओके, बट 100 के ऊपर अगर 1 दिन से ज़्यादा फीवर है तो प्लीज़ अपने डॉक्टर के पास जाइए। फीवर कम करने के लिए कोल्ड कॉम्प्रेस ये सबसे बेस्ट नेचुरल तरीका है। कोल्ड कॉम्प्रेस यानी कि ठंडे ठंडे पानी की पट्टियाँ अपने फोरहेड पर लगाइए। 5 से 6 बार लगाना है और दिन में 3 बार लगाना है। एक बार में 6 पट्टियाँ आपको चेंज करनी है। इससे क्या होगा कि आपका जो टेम्परेचर है, बुखार है, वो तुरंत कम हो जाएगा।
आप विनेगर बाथ भी ले सकते हैं क्योंकि विनेगर में हीट एब्जॉर्बिंग प्रॉपर्टी होती है। विनेगर आपकी स्किन से पूरी हीट एब्जॉर्ब कर लेता है। विनेगर बाथ के लिए क्या करना है, एक बकेट पानी में आधा कटोरी विनेगर आप मिक्स कर लीजिए। उसको अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद में हाफ एन आवर तक 10 to 15 मिनट्स तक उसे सेट होने दीजिए, वैसे ही रखिए। उसके बाद उससे धीरे धीरे अपने पूरे आंग पे वो पानी लेकर उससे नहा लीजिए। तो इससे क्या होगा कि आपके जो बॉडी में हीट है वो पूरी विनेगर सोख लेगा। तो ये हीट स्पेशली जब यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन होता है तो विनेगर बाथ लेना बहुत सेफ़ है। उससे आपका फ़ीवर जो है वो तुरंत उतर जाएगा। अगर फ़ीवर समर में लू लगने के वजह से आता है या धूप लगने की वजह से आता है तो आप अपने तलवों पर तुलसी की मिट्टी लगाइए और उसके बाद में उस मिट्टी को अराउंड 25 to 30 मिनट्स तक अपने पैरों पर ही रहने दें। उसके बाद में पैर ठंडे पानी से वॉश कर लीजिए। इससे लू भी निकलती है और बॉडी की हीट काफ़ी कम हो जाएगी। इसके अलावा आप ऑनियन भी यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ऑनियन में एंटीवायरल प्रॉपर्टीज़ होती है। फ़ीवर को कम करने के लिए ऑनियन बहुत हेल्प करता है। अगर आपको फ़ीवर है तो आप या तो ऑनियन का जूस अपने पाम्स पर और अपने तलवों पर लगाकर रात भर रख सकते हैं, या तो फिर ऑनियन की छोटी छोटी स्लाइसेस करिए, अपने पैरों पर उसे रखिए और पट्टी बांध लीजिए ताकि वो पैरों पर ही रहे, तलवों पर रहे, खासकर नीचे की साइड पैरों के। और उसे आप 2 से 3 घंटे तक रखिए तो इससे आपका फ़ीवर कम हो जाएगा। आई होप कि आप आपकी तबीयत का अच्छी तरीके से ध्यान रखोगे क्योंकि आपके तबीयत का इफ़ेक्ट डायरेक्टली आपके बेबी पर होता है। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहे और छोटी छोटी बीमारियों से किस तरीके से आप बच सकते हैं उसके बारे में भी आपको जानकारी मिलते रहेगी। हैव हैप्पी, हेल्दी एंड सेफ प्रेगनेंसी अहेड। थैंक यू फॉर वॉचिंग।